अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ फीड। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को ड्राई कफ़ के लिए बहुत ही अच्छी सी होम रेमेडी बताऊंगी, जिसके इस्तेमाल से आपकी जो खुश्क खांसी है फ़ौरी तौर पर ही ख़त्म हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिल सकें। जैसे कि आप लोगों को पता है, आजकल ड्राई कफ़ बहुत ज़्यादा है और स्पेशली जो है ये सीज़न की वजह से है। जैसे ही सीज़न चेंज होता है, मौसम चेंज होता है, तो हमें खांसी, नज़ला, बुखार होना शुरू हो जाता है। तो उसके लिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ एक छोटी सी होम रेमेडी शेयर करूं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इसके लिए आपका जो गला खुश्क है, जो खुश्क खांसी है, आपको वो फ़ौरी तौर पर ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ साथ आपके गले में जो ख़ारिश होती है, वो भी फ़ौरी तौर पर ख़त्म होगी। तो इसके लिए स्पेशली 2 तरीके हैं। सबसे पहला जो मेथड है, आपको चाहिए हनी। हनी आपको प्योर चाहिए, यानी कि शहद आपको चाहिए। आपने सिंपल करना ये है कि शहद को थोड़ा-सा आपने गरम कर लेना है, नीम गरम करना है, बहुत ज़्यादा गरम भी आपने इसको नहीं करना। और आपने शहद का 1 चम्मच 1 टीस्पून आपने जो है वो ऐसे ही खा लेना है। और ये हमारी खांसी को, हमारी जो गले में ख़ारिश होती है, उसको ख़त्म करने के लिए बहुत अच्छा है। ठीक है? और आप किसी भी टाइम इसको ले सकते हैं, रात को सोने से पहले कर सकते हैं, या फिर दिन में किसी भी टाइम जब आपको सही लगे, या फिर सुबह निहार मुँह भी आप हनी का जो है 1 टीस्पून ले सकते हैं। इसके अलावा जो सेकंड रेमेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ, उसमें है आपको चाहिए दूध। ठीक है? दूध वैसे भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, और स्पेशली जो ड्राई कफ़ होती है, उसको ख़त्म करने के लिए दूध बहुत अच्छा है। आपने सिंपल डेली ही अपने रूटीन में दूध का इस्तेमाल करें, दूध का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। ये आपकी ड्राई कफ़ को ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और आपको किसी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डॉक्टर के पास जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी ड्राई कफ़ इंशाअल्लाह इन दोनों रेमेडी से ही ख़त्म हो जाएगी। आपने करना क्या है, 1 गिलास आपको चाहिए नीम गरम दूध। बहुत ज़्यादा गरम भी नहीं लेना, लेकिन गरम दूध आपको चाहिए, नीम गरम चाहिए। और इसमें आपने लेना है हनी। इसमें अगेन आपको हनी चाहिए। हनी आपने इसका 1 टीस्पून हनी का गरम दूध के अंदर मिक्स करके उसको पी लेना है। किसी भी टाइम आप ले सकते हैं, रात को सोने से पहले ले सकते हैं, दिन को ले सकते हैं, लेकिन जो ज़्यादा बेस्ट इसका टाइम है, वो है रात को सोने से पहले आप गरम दूध लें और उसके अंदर 1 चाय का चम्मच शहद डालकर उसको मिक्स करके पी लें। और ये जो दोनों रेमेडीज़ मैंने आप लोगों को बताई हैं, ये खांसी का फ़ौरी इलाज करती हैं। और अगर आपकी शदीद खांसी है, ख़त्म ही नहीं हो रही, तो आप इसको डेली यूज़ करते रहें। 2 से 3 दिन के अंदर ही आपको इंशाल्लाह बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है, सब लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों, आपको ये टिप्स बहुत पसंद आई होंगी। इसके अलावा अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ हमें सजेस्ट करना चाहते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें मैसेज करके बताएं आप जो चीज़ पूछना चाहते हैं, जो आपका प्रॉब्लम है, तो इंशाल्लाह हम उसको फ़ौरी तौर पर सॉल्व करेंगे। इसके अलावा दोस्तों, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिल सकें। और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।